मेहमान सदे यूज करन बैठ वाल सगड़ो ते असा कोई खिन बैठे चा के आए हैं ते तेरे को साला मिस्त्री साहब है ते ए तक पता साडी कार खड़ी है मोटरसाइकिल मिस्त्री साहब दिए ते ये एक सीमेंट है विवाद ए हक मिली है यार कितने मिली है आए यार उस्ताद सुनता नहीं खड़ा उस्ताद एक मिनट क्या है कितने सीमेंट मिली है सीमेंट कितने मिली है सीमेंट कितने मिली है 700 हजार मिली है 1000 300 चूल्हा 1300 700 मुझे की है मुझे 1000 नहीं था पागल 300 चूल्हा दे गया हाँ 700 सीमेंट देगी 1000 पूरा ना दिया अच्छा 700 सीमेंट आखी है मैं एक सिर कल ही सीमेंट 1050 दे 50 छोड़ ते वाली वे ते तक मैं अंदर नहीं खावा भी क्या चलदा पे असा क्या बरदेसू ते मैं हन ये तरीके ना आ गया ते देखो ते थी आ गया विवर मैं के बीमारी थी गई है और फुल चिट्टा हो आगे मैं कि काड़ी ने वादा ना मिलाई हुन देखो पहले मैं बैग की सच्ची फुल रोशन तेज थी हुई ये देखो ये रेती वे ते ये जरा साइड साइड दे पे तो किनारे हैं जेरे ये भी मिस्त्री साहब दरी आगे मैं दरी साइड थी मैं ना तो वन के दरी लिखे ना देखो दरी किनारे हैं इन्हें को भी पाट के कोई ने मिट्टी ये रेत ले सी ये रेत जेरी पे थई लाग दे पे ट्रेन बाहर वैसी ये तो मैं इधर नाल गया मैं उनके मैं वीडियो नहीं बना सका क्योंकि हमें आप शीश ये देखो ये तो मैं नहीं बना सका वीडियो हम तो सोचा एक शायद पे थे सोचा पे इस विवाद पे वे के थां वगैरह के इन्हें को धोते ने धो के थे तंग खड़ा नहीं तो ये मिस्त्री साहब को ना सलाई खड़े थे काम करने में ते ये भी ना बड़ा है तक पता हो सी भी आ ते हम आगा क्या खमी बार मैं हनी ना दरी कोई काम शाम करवा के ना थोड़ा बात ज्यादा ना थोड़ा एक 2 मिनट था क्या है विवार गया थे कैमरा के बंद कर कैमरे को ना अपन का कैमरा कभी बंद नहीं होगा कैसे विवार आप बताएं मैं किरोड़ा लोग दे तू पता है कोई कहीं शायद पता ही है देखो पागल खाली का पंप नहीं मिलेगा वाह वाह उस्ताद जी वाह इतनी मेहनत करे दिखाने कि मैं विवार समय को जल्दी बनो मेरे चैनल को जल्दी बनो मेरे चैनल को मारो सब्सक्राइब किया जी मेरे तार वीडियो में तार थी वाली आ देते हैं कि मिस्त्री साहब कितने मिनटा काम कर रहे हैं हाल ही तो तेरी मोबाइल चलेगा सर देखो ये चले हम मोबाइल पता नहीं के लिए दिखाने रोशनी वाह सुभान अल्लाह दिखा सही यार अच्छा ना ते विवार और रेडियो किस तरह को वे हुने थो ढाना भी हुने बच गया चलो मैं हुन मोबाइल दी करियो उन स्पीड ते ला देना कि कितनी देर तक काम शामे करे चलो हाल ही में और वार हो गए विवार वार तक मैं आई मैं तक मिस्त्री की पूरी वीडियो दिखे सा यूट्यूब इंदी मिस्त्री साहब की सारी वीडियो देख सकी बार सारी वीडियो देखने के बाद मेरे चैनल को कराए सब्सक्राइब तो लाइक फॉलो शेयर जरूर करें आज तो बिल्कुल मज़ेदार वीडियो थी हमारी ये शीशे दे देखना में मेरी वीडियो सही बढ़ती भी है सही बढ़ती भी है शीशा उन देखना बार देखो शानदार शीशा ये देखो मिस्त्री साहब काम को चिक्की पे मैं जो अपना व्लॉग पूरा कर गिना जो मेरा हाथ तरिया होने लिखा यार नात तो लई खाने
तो हम जल्दी जल्दी काम को अपना जरा छोटा बड़ा सामान वगैरह है वो है अपना पूरा कार गिने के बाद सामान वो वाली स्कूल के देखो और इकर पब्लिक स्कूल है अभी ऐसा है और फार पब्लिक स्कूल है जिन तो मैंने और ऐसे ना एक मिनट टाइम देगी ना और ऐसे ना दो आगे तेरे में ना बन ट्राव यार ढेर ट्राव यार उन्हें कुछ मंगवाई है कुछ वियर मंगवाई है कैसा देखो आज घेरना नहीं घेरना देखो तो आज मैं गाल करना करवाल बोल मेरा तो आज नहीं ताकूं तो सारी चीज़ें नहीं कैसा कि मैं काम करेंगे कि मैं वो करेंगे मैं सैर सिला सरी सारे डेज हैं पहले सारे जी सिला पेन थे कुल टोटल 50 से लसी ये ना इन्हों इतो के 200 तो आजा आजा वाह वाह गुड ते हुन मैं जल्दी स्पीड ही नहीं लागी ना ते वाल पाले सामने आने साड़े आए मेरे पहाड़ वाला मुखड़ा लेके जानू ना वाला ले मिस्त्री साहब ये छिता थी गए हाँ वाह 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 ये वाले को थोड़े सीना बच गए मिस्त्री साहब मुना था गए यार मेरा पे वे पता नहीं क्या भरा मेरा पे को क्या मैं इधर पीछे पीछे आज साला बदल रहा हाँ ये साइड देखो मैं ठीक लगा ये बता आज आज देखो मैं धाते क्या नहीं देखो क्या जूती वगैरह हाली पहन धाता मैं हाली हाली धान है देखो तो मैंने देखो हाली मैं धान है धास सके हाली मिस्त्री साहब है वजन ना हाली कम छाम काले अच्छा तो हाँ है जान रे चावल पे चलो वन पीते थे रे चावल ते मेरा वो जो छोटा मेरा सोच की दिया ने क्या गिने आए हाथी गणे और दिखाए और लल्लू हाथी गणे दिखाए क्या गिर दिया ने माल्टे दे बोतल भी मेरा सोचना उन्हें मरे ना मेरा भी सोच आज माटे मेरा स्पेशल घेन के आए वे टोट घेन ते मेरा स्पेशल मेरे वाला भी घेन के आए ये भी वाली को बाद से सोचते मैं बहुत बच मेरे को आज मेरा बहुत रहा तू बच तो मेरा सोना चैन आ ओ विवाद ये आज बच के जवान दरवाजे को मार छोड़े ने दरवाजा सिम सिम बंद हो जा सिम सिम बंद हो जा भैया को बंद ही गए मैं जी को गिली बता मैं क्या करी मेरा आधा लोग तो पवा के देखा ते हने इन्ना मोबाइल है विवाद एक में लिखा ए ओ ये इन्ना मोबाइल है ए वाला एक मिनट तेरी मोबाइल भी मैं दिखाने पीछे पीछे देखो ते ये देखो ये ना दा फोन है वे ये नब्बू खड़े ते बेच जरा बेच बड़ा खड़े भी बड़े देखो ये बेच बड़ा खड़े इन्हें कल शादी है एक विवेक कल शादी थी गई ते उसमें फोटो है ए ना दी कार्ड है ते
वीवर हन तुसा ये दसो एला कैमरा सही है या ए इन्ने दा ये देखो कैमरा वीवर रोशनी तेज क्या नहीं रोशनी हो गया मैं तो इन वीवर इन वीडियो बड़ा के ना नहीं डाली ये कुत्ता है, ये कुत्ता में डॉगी होता है। ये देखिए ये है कुत्ता, देख लिया ना डॉगी, ये है डॉगी। क्या बनेगा बे, कुछ नजर तो नहीं आते भाई, देखना ये है डॉगी, ये है डॉगी, ये मेरी गाड़ी है। और ये जोर से खपड़ा मोटरसाइकिल है ना, ये इस लड़के की है, ये लड़के की है, ये इस लड़के की है। ये जौन सी मेरी मोटरसाइकिल है ना, ये इस लड़के की है। जौन सी मेरी गाड़ी, जौन सी गाड़ी खड़ी है ना, ये मेरी गाड़ी है। कोई चैन खराब है, ये मेरी गाड़ी है। मैं आज इन्हें तो कार दिखाऊंगा या दुआ क्या दिखाऊंगा। 1 2 3 गो, एक मिनट यार। ये मिस्त्री है हमारा। ये हमारा मिस्त्री है, ये इसका नाम है नीमा नदीमा। ये रहा, ये अब काम करेगा। ये मेरी गाड़ी है और ये मोटरसाइकिल है जौन सी, ये इस मेरी ओ जी ये ओ मिस्त्री साहब अब जिंदा लिखाई ये मिस्त्री ओ उस्ताद जी इतना गुस्सा तोड़ तो सी मोबाइल अपना तोड़ तो सी ए नवी गाड़ी मेरे को आज पता क्या गुस्सा चढ़ा खड़े आज मैं क्या है बनी है कमानी खेलना पे अभी और कौन देखो ये मेरा है जो मैं दिखाना किसी का जो आपका कैमरा मेरे को लगता सही क्या नहीं मेरा कैमरा मेरे में है ठीक विवाह हिंदी बहुत मारी मत दिया गाड़ी है ठीक ये पागल हो गया, ये मेरी कोठी है, ये पज्जू की नहीं है। तो व्यूअर ए इन्हें तो मैं मोबाइल बनाना पिया मेरा मोबाइल ए बदे बेसिया मेरा आईफोन समझ गया ना आईफोन है हो भाई भाई कंपनी दा ओ ना कर यार ना कर यार ये देखो मेरा फोन है वे ये अपना मोबाइल मेरा मोबाइल है कौन पक्के जा मैं ये मोबाइल बड़ा गया वीडियो कि मैं इनका मोबाइल है कुत्ता में डॉगी होता है ये देखिए ये है कुत्ता देख लिया ना डॉगी ये देखो मेरे क्या बने ना वे कुछ नजर तो नहीं आती भाई देखा ये कशई में पागल चुराने में डॉगी डॉगी तू हो डॉगी आई व्यूअर मेरा दा 20 मिनट का व्लॉग तरी दा 20 मिनट का मेरी व्लॉग पूरा थी मैंने के बाद तो ये ही वे ए साले मिस्त्री दिए मिस्त्री साहब दी वे हाँ हाँ साले मिस्त्री साहब इधर उन्हें मोटरसाइकिल चेक करो ये ला पार्ट शार्ट क्या नहीं बाबा ए इलू विचू विचू बनना पड़े वे ये देखो सारा मिस्त्री दा सारा ये साला मिस्त्री है ये देख मेरा व्लॉग लेदा बैठे तेरे में हाल एडिट क्या नहीं किया ना मैं हाली एडिटिंग नहीं की थी हाल किससे क्या नहीं की थी मैं हूँ पहले सामने आज भी पता है इन्हें देख चुए ओ है क्या मैं पहले ला पिया ये बार मैं आज इन्हें तो कार दिखाना था या दुआ क्या तक दिखावा 1 2 3 गो एक मिनट विवाद और हाँ है क्या एक मिनट मेरा सारा इसके साथ रेत भर के आ गए अल्लाह का सारे जिला का छुट्टे खड़े
यार कदा मेरे कज़न ने जवेद ने कदा वीडियो बड़ी क्या नहीं आज पहले पता नहीं सिखाना पे जवान कोई काम सम करे काल गिने तो कहीं कार्ड दिखावा है देखो ये तो सॉन्ग है कश आज थोड़ी थोड़ी मिट्टी है ये धुआ क्या है वो ते मैं मिस्त्री साहब अपना मोबाइल लिखाई ये मिस्त्री ओ उस्ताद जी इतना गुस्सा उस्ताद यार ये मेरा मिस्त्री साहब है ये देखो मिस्त्री साहब यार मेरे को आज पता नहीं क्या गुस्सा चढ़ा खड़े आज मैं क्या है पता नहीं है को मैं दिखाना पे वीवर को ये देखो वीवर है कौन जो भी दिखाना पीछे करने फिर अपना कैमरा मेरे को लगता सही क्या नहीं मेरा कैमरा करके मेरे में है ठीक विवाह वो चेक करा ये देखो ये चार भी ये सारे सिस्टम है विवाह ये सारे देखो विवाह ये देखो पिछली साइड ये देखो ये साइड ये देखो ये बहुत आजकल हाँ देखो सही में रखना है बेहतरीन तू क्या बड़ा रखना भी लोग तो ये देखो परफेक्ट गाड़ी जवेद एक मिनट इसके साथ लो पिक्चर और मैं अपने ये देखो पागल हो ये देखो ये हर एक तुले लगाने हाल ही सारे को चाबी क्या नहीं अगर मैं इवें दिखावा चाह सारे को चाबी है क्या ना और चाबी ऐसी वहाँ तक मैं जरूर दिखे साफ ये देखो बेहतरीन ये देखो टायर देखो वाह वाह ये देखो बस विवाद ना मैं मोबाइल से बढ़ा गई थी हम बहुत वीडियो है भाली इन फोन देख रहे हैं भेजी में ना चलिए निकले तो नहीं चल गया मैं मेरी हैं पैसे हैं ये विवाद होने वाली पे दे वाला ये पैसे यार क्या नजर नहीं स्क्रीन तो वो बांध ही भी हमारे मैं क्या लुआ लुड्डो तेरी लुड्डो भैंस चोत के लक्के पकड़ ले यंगो ये बढ़िया है पे चलेगा ना निकल रील उछ दबो जो हमारे घर से हमारे पागल है चल इधर आना जो बैठी रहना यही करना है आज वीडियो का एंड अगर तो को सारी वीडियो अच्छी लगी और सारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब तो आज जैसे वीडियो करना है खत्म हाली भाई।